अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, अभी आपका ऑर्डर मैं रवाना कर रहा हूँ। इसका ये 2 यूटो सिलेंडर आ गया, ये कुछ स्टील बीपीज आ गए, ये ग्लोक 19 का पिस्टल है, नॉन ब्लो बैग। अब इसको चेक करके रवाना करते हैं। ये इसके सिलेंडर आ गया, ये इसकी एल की दी हुई है ग्रिप के साथ ही। ये लग गया, अब ये फायर के लिए रेडी है। सबसे पहले आपने इसको नीचे लाना है, नीचे ला के इधर रोक देना है स्प्रिंग को। उसके बाद ये जगह बनी हुई चरे डालने का, इधर सब चरे डालने। अब ये फायर के रेडी, इसको शूट करते हैं, आप चेक करें इसका शूट। ये चरे खत्म हो गए, ये मैं रवाना कर रहा हूँ।